गाइस, ये बहुत तेज़ बारिश का मौसम है। मैं क्लिप कैमरा एडिट से दिखा रहा हूँ। मतलब कि मैं कैमरे से रिकॉर्ड को लाया हूँ। कैमरे को मैं रिकॉर्डिंग में डाला था उसी दिन जिस दिन बारिश है। आप लोग मेरे शॉर्ट्स पे भी देख रहे होंगे। और वेलकम करता हूँ चैनल पे। और ये देखो क्या साउंड है, क्या इफ़ेक्ट है वीडियो का। मतलब आप लोग सुनो पहले, ठीक है? मैं अब बीच में कुछ नहीं बोलूँ। ओके बाय, सुनो आप लोग।